अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाँ जी, क्या हाल है? ठीक है। अच्छा, आज ना मैं एक एलजी की वॉशिंग मशीन लेके आया था। इसका मैंने बैरंग चेंज करने थे, तो अभी ये मैंने पूरी मशीन खोल दी है। ठीक है, जैसा कि आप ये चेक कर रहे हैं, ये इसके बैरंग की जगह है। ये बैरंग ख़राब था, ये वाला। एक ये है और एक और है इसका। और ये इसका ड्रम है, होल। ये चेक करें। पूरा इस मशीन को मैंने खोल दिया। ये चेक करें। ये देखें।